समाचार 7 बजे अंग्रेजी समाचार 7:05 पर हिंदी समाचार आकाशवाणी दिल्ली से अनुप्रसारित किए जाएंगे। Yeah, can I order one Nutella toast? Nutella toast? Yeah, to omelette. In a world filled with hustle, deadlines, and the bustling city life, there comes a time when the soul searches for solace. Three wanderers in pursuit of the adventure. Our destination? The breathtaking Triund top. Nestled near the serene towns of Dharamshala and McLeodganj. Meet Loveleen, Saurabh, and myself, Daanish. Just stepped off the bus in Dharamshala. ये जो हम सरप्राइजिंगली रिफ्रेश लग रहे हैं डिस्पाइट द ओवरनाइट जर्नी फ्रॉम द बस्लिंग स्ट्रीट्स ऑफ दिल्ली। इसका रीज़न है डिसीजन टू ऑप्ट फॉर द बस राइड इंस्टेड ऑफ ड्राइविंग आवरसेल्व्स। बस नंबर पता है? हाँ, बस नंबर पता है? बस नंबर आया होगा उसमें। We somewhat bypassed the need for extended rest upon arrival, क्योंकि हम आराम से सोते हुए ही आए हैं। बस मिल गई हमें बिल्कुल टाइम से। देख जरा फोटो ले मुझे जरा। Allowing for a head start on our first day. As the first light painted the skies, we arrived in Dharamshala. So we just reached McLeodganj और यहाँ पहुँचते ही सुबह के 7:30 हुए हैं अप्रॉक्सीमेटली। और बस आ गई है। हमको मिल गई एक लोकल बस। कितनी देर में चलेगी बस? तो बस ही ले लें। पैदल ट्रैकिंग कैंसल। ये मैप में 60,000 किलोमीटर दिखा रहा है। कहाँ पे दिखा रास्ता है ना भाई? यहाँ से सिंगल टैक्सी जो आप कैब करोगे ना, तो McLeodganj यार हम घुस गए बस। हमारा हर कदम, हर मोमेंट हमको पास ले जा रहा था टू द एल्यूसिव ट्रिउंड टॉप। यहाँ तक पैदल तो मर जाती बहुत दूर है। Finally, हम पहुंच गए मैक्लोडगंज, a town brimming with charm. We felt the pulse of the mountains, the warmth of its people.
ventured into the heart of the mountains. यहाँ से हमने पीछे छोड़ा मैक्लोडगंज के वाइब्रेंट चौक को. Our next destination, the quaint town of धर्मकोट. तो हम लोग डेलिबरेटली धर्मकोट की तरफ ही जा रहे हैं क्योंकि ट्रैक वहीं से शुरू होगा तो बेटर टू स्टे देयर. ओ भाई साहब बंदर और आ गए आगे ले. ये तो है ही है हमारा गाइड. ये पूरा टाइम से हमारे साथ चल रहा है. नीचे से मैक्लोडगंज से हम धर्मकोट की तरफ जा रहे हैं. ये पिछले जन्म में गाइड थे. हाँ. और ये अब इन्होंने टूरिस्ट को रिसीव कर लिया है. हाँ. दोनों सब वहीं से साथ चल रहे हैं. धर्मकोट का रास्ता जितना सुंदर है, इट इज़ नॉट फॉर द फेंट ऑफ हार्ट. उसके बाद स्टीप चढ़ाई है यहाँ पे. ऐसी चढ़ाई जिसने आते ही हमारे मेटल एंड डिटर्मिनेशन को टेस्ट करना शुरू कर दिया. खराब है भाई. Every step was a triumph. Every incline was a conquerable peak. We three, fueled by a shared spirit of adventure, pressed on, our laughter echoing through the hills. 650 मीटर है क्या? 650 मीटर. अभी तो वो सोच होम स्टे ढूंढना है. As we climbed higher, हमको मिल गए कुछ unexpected guides. भाई मेरे दो, एक तो ये गाइड है ब्लैक गाइड और एक और आ गया. ये भी आ गया भाई रेस में. आई एम ऑल्सो योर गाइड. मेन गाइड लीडर वो है. They just joined our journey, navigating the way to Dharamkot. These four-legged guides, guardians, कुछ भी कहिए, seem to sense the rhythm of the journey, leading us through the twists and turns with an instinct born from the every soil beneath their paws. बस अब पहुंचने वाले हैं. 200-300 मीटर रह गया धर्मकोट और हालत अभी से ही हैं. देखो सच बोल रहे हैं, सांस तो फूल रही है. बट हाँ अभी अभी जस्ट आए हैं प्लेन से माउंटेन्स में तो थोड़ा टाइम तो लगेगा. बट आई थिंक वी आर एबल टू कोप अप विद दैट. इतना भी मुश्किल नहीं है. बट हाँ Finally, after challenging trek, हम आ गए at धर्मकोट. होम स्टेज नीचे हैं भैया. नीचे ही नीचे. गाइड आ गया दोबारा. दूसरा पेमेंट लिया हुआ वो फिर से आ गया. With the morning sun still high, हम तीनों ने बिना टाइम वेस्ट किए बैग्स फेंके अपने होम स्टे में. We set out to soak in the essence of धर्मकोट. बट हम लोग यही बात कर रहे थे कि अब आज का डे 1 हम लोग यहाँ धर्मकोट में रह रहे हैं और कल जाएंगे सुबह ट्रैकिंग के लिए ट्रिउंड के लिए. बट व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज गेट अ बुकिंग फॉर स्नो लाइन अगर मिल जाए तो. और हमने अपने वापस जाने के लिए भी बस बुक कर ली है कि लास्ट मिनट कोई प्रॉब्लम नहीं हो. In our quest to embrace the local culture, we found ourselves entangled in the colorful tapestry of Dharamkot, tasting exotic flavors, sharing laughs with locals, and even donning the vibrant attire of the region. What is that?
As the sun descended, our taste buds started dancing on the rhythms of the bustling streets of McLeodganj. तो अभी हम शाम का टाइम है और हम जा रहे हैं नीचे मैक्लोडगंज और वहाँ से हम लेंगे कुछ स्नैक्स और उसके बाद वापस आ जाएंगे ऊपर धर्मकोट। क्या कहते हो भैया? अब देखो क्या मैं वही हूँ जो मैं सवेरे था। तो सही होगा। जनरली लोग यहाँ से टैक्सी करते हैं ऊपर आने के लिए, बट अच्छा किया कि हम एक दो बार चढ़ गए और अब उतर रहे हैं, दोबारा चढ़ेंगे। जो हमने 6 महीने इधर उधर का खाया है ना, वो 2 दिन में निकाल के जाएंगे यार। पहाड़ों पे चढ़ेंगे। खाना आपको रेड वेलवेट? मैं तो ज्यादा मत खाओ, मर जाएंगे। घास कैसे चलेंगे वापस? देखो बैग वैग लेना क्या यहाँ से, जो एक्स्ट्रा जो सामान बांध लिया हमने। कितने बैग लेगा भाई तू? उठाया कौन? अबे मत सामान खरीदो ज्यादा। कैसा है? जब भी लेते हैं जब भी उठाते हैं। ये नहीं मानता है। क्या से रिव्यू दूँ जल्दी बता। 10 रुपए कम कर रहा है। टमाटो केचप मायो लांबा नामा मायो नामा नमक सॉल्ट नमक मायो नमक। Intentions of a relaxed evening हमको लेकर आई downhill at McLeodganj. But back to reality, climbing back to Dharamkot again struck us hard. Just 1 kilometer uphill felt like a monumental task. And then continue the journey. अभी हम ऑलमोस्ट 70-80% ऊपर आ गए हैं और यहाँ पर आके बैठ गए हैं कि थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं और सेव सम एनर्जी। 1 किलोमीटर में अगर ये हालत है, कल 9 किलोमीटर के ट्रैक को कैसे पूरा करेंगे? चलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, वो भागते हुए ऊपर गए। सूप पीते हैं पहले। Truth revealed itself. The path to Triund wasn't just a physical climb. It was a test of endurance, resilience, and the spirit of adventure. अच्छा, सुबह के हो रहे हैं 8:05 और हम लोग हो गए हैं रेडी। ट्रेन ट्रैक की तरफ अब हम लोग निकलेंगे, जिसके लिए एक्चुअली हम यहाँ पर आए थे। कहते हैं गल्लू टेम्पल की तरफ जाने के लिए आपको टैक्सी करनी पड़ती है, बट हम लोग सोच रहे हैं कि ट्राई करेंगे वॉक करके जाने की। 3 किलोमीटर है यहाँ से गल्लू टेम्पल, और अगर वॉक नहीं कर पाए तो देखेंगे टैक्सी करेंगे, ज़्यादा पुश नहीं करेंगे खुद। बाहर अंदर मैगी बन रही है, यहाँ पे छोटी सी किचन है, सो व्हाई नॉट यूज इट। ले दानिश चाय पी ले। हाँ ले रहा हूँ चाय, अभी पीता हूँ चाय। मैगी नहीं, यहाँ पे दोस्तों शॉप से मैगी ले आया था थोड़ी सी। चाय है, ग्रीन टी, चाय का आपको फोटो दिखा देते हैं। चाय बैग में रख दी। रख दी? फिर तो हम दिखा नहीं सकते, अब कंट्रोवर्शियल भी हो सकता है। Cheers. नहीं पैदल पैदल है फिर तो ठीक है, हजम हो जाएगी। थोड़ी देर में हजम हो जाएगी। एनर्जी तो चाहिए। मैं तो ट्राई करता है बिस्कुट खिला दूंगा, तुम क्या खिलाओगे? बनवा ले भैया, आपके लिए ले आया था खाने के लिए। दोनों को बेओ फिर मर, दोनों को तू तो जा। हम निकल गए हैं अपना। ये रास्ता भाई गल्लू टेम्पल के लिए ना? हाँ, तो गल्लू ऊपर से गल्लू टेम्पल का रास्ता पड़ेगा। हम थोड़ा सा जंगल में से शॉर्टकट मार रहे हैं अपने होम स्टे से। वहाँ पे हमारा वो पीछे जो दिख रहा है ना ग्रीन कलर। With the first light painting the sky, we started to prep up for our journey. Here we kicked off our trek towards the first milestone, Gallu Temple. भाई ये वही रास्ता है? रास्ता तो गल्लू टेम्पल का ही है। यहाँ टैक्सी नहीं मिल रही, टैक्सी वाला रूट दूसरा है। कोई नहीं, रुक के चलेंगे। रुक के चलेंगे। बहुत लोग गल्लू टेम्पल तक कैब लेके आते हैं to opt for a head start to the trek, but we were full of energy to challenge the norms and climb towards Gallu Temple. इस पथरीले रास्ते के हर मोड़ पर
we savored the raw beauty of the path less chosen. Finally, at Galu Temple, a moment of respite. As we commenced our ascent, हमारा हर step was seeming like a battle against the relentless incline, testing our resilience. क्या छोड़ा है? लो. और जैसे ही हमको लग रहा था dude we are nailing it, we were gaining the ground, भैया वेट कर. लवलीन भैया को हुआ एक sudden realization. बड़ा स्टेशन जाने दे पहुंच रहा है। जादू तो ज्यादा पर थोड़ना है. वो अपना poncho गल्लू टेम्पल पर ही भूल गए, which was a crucial warmth provider in the impending cold of Triund top. वेट कर रहे हैं हम, यहीं पे बैठे हैं. ले आओ भैया. Dilemma emerged: a backtrack for a poncho or to forge ahead, risking the biting cold at the top of Triund. मन तो बिल्कुल नहीं है भैया। चीले पकड़, बोतल पकड़। जाओ भागते हुए जाओ. भागने हो, भागूंगा नहीं भाई। उतरते हुए तो आराम से ले जाओ. हाँ. Finally, with renewed determination, he accepted the detour. As we moved forward, the strain of the climb began to weigh on us. The path, quite demanding and unforgiving, हमको मजबूर कर दिया to take more breaks than anticipated. However, amid the struggle, the beauty of the mountains unveiled itself. The majestic view of McLeodganj and Dharamshala, the vastness of the sky, and the passing trekkers became beacons of inspiration. It wasn't just fellow humans who uplifted our spirits. Some furry companions, charming in their agility, crossed our path. These four-legged passerbys, with their infectious enthusiasm, became catalyst for the renewed energy, guiding us into the wild, dense forest terrain ahead. ऐसा है, यहाँ पर पत्थर बहुत ज़्यादा है और रास्ता बिल्कुल भी कंसिस्टेंट नहीं है. कहीं पे थोड़ा सा कच्चा रास्ता है पर थोड़े पत्थर हैं, कहीं पे बहुत हैवी पत्थर है और इतने हैं कि लिटरली आपको देखना पड़ेगा कि आप कहाँ पैर रख रहे हो. इट्स वेरी रिस्की समटाइम्स. आपके शूज़ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं. अगर वो थोड़े से भी ग्रिप वाले नहीं हैं तो ऐसे बहुत सारे चांसेस हैं कि आपका पैर एकदम स्किड कर जाए. अब फॉर एग्जांपल अब ये वाला रास्ता देखो. The path ahead, shrouded in dense foliage and strewn with uneven rocks, चलना पड़ेगा. मैं तो कैमरा पकड़ के और चल रहा हूँ. टेक्टोनिक प्लेट. but with each step, we embrace the wild, drawing the strength from the resilience of the mountains. फिर हम पहुंचते हैं मिडवे पॉइंट, द मैजिक व्यू कैफे, अ माइलस्टोन अचीव्ड, which at the same time gets shadowed by the disheartening realization कि हमने यहाँ तक आने में डबल से भी ज़्यादा टाइम लिया था than what is generally demanded. रेस्ट करें या आगे बढ़ें, there was a dilemma
क्या हम शाम होने से पहले टॉप तक पहुंच पाएंगे? पहले आप देखो किस टाइम पे आप जरूर पहुंचते हैं। इन द स्पॉट टू स्पॉट वहीं पे डिसीजन लेना होता है, ये नहीं कि नीचे से निकल जाएंगे। जी ठीक है, बहुत टाइम है, बस धीरे धीरे, क्योंकि अब दिन छोटे हो रहे हैं, 6 बजे अंधेरा हो रहा है। With time ticking away, aware of unknown challenges ahead and uncertainty of our remaining strength, आने जाने वहाँ, और ये तो अभी छोटे लेके बर्तन हम बड़ा ले जाएं तो आने जाने में 2 घंटे लगते हैं भाई जी। we opted to continue without prolonged respite. ये चीज लो। क्या किया था? इतने ऊपर जाकर बैठे थे जैसे आजाद बैठे। तू क्या कर रहा है? बहुत सेटअप लेना चाह रहा है। गालियाँ दे लो आप वीडियो में, वॉइस ओवर ही डालना पड़ेगा इनमें। भाई ये वो जो डालेगा पीछे से, ये बुजुर्ग इंसान देखो हमारी पड़ी है, ये बताओ ऐसे उतर रहे हैं अब नीचे। अब ठीक है, अब ठीक है, अब उसने भी दे दी गाड़ी। Amidst the challenging ascent, we crossed paths with remarkable folks, जिन्होंने हमारी difficulty के preconceptions को ही बदल दिया. Not much for her. It was good. She's 70, but she did it very well. That's We impressive. did it in 2 hours and a half. Great. Yeah, 2 hours and a half from the other temple. But beautiful, beautiful. First time for you. Yeah, first time for us, but Amazing. glad that you are able to do it. Amazing view. Yeah, very worth it. Well, thank you for featuring here. Great, thank you. Impressive. है ही अभी तो टाइम है। क्या कहते हो भाई लोग? आसान है, मुश्किल है? आसान है जी। आसान है। फूड का पतंजल लिखी तो खबर है सारी। हाँ, और सही होता है ना, बिल्कुल बड़ा सही होता है, हाँ। तो बात लगती है। सही बात। बंदे 500 रुपये लगेंगे। सही बात है भैया। आपको आसान लग रहा है? नो, मुश्किल है? इजीली चढ़ सकते हैं। बस इजीली धीरे धीरे चलते रहो, ज़्यादा देर बैठो मत ना। हाँ। बैठने से शरीर ठंडा पड़ जाता है। सांस रोकने के लिए थोड़ी बहुत देर खड़े हो जाओ बीच बीच में, हाँ जी। पर धीरे धीरे चलते रहो तो बढ़िया हो। और रास्ते कैसे लगे आपको? बस रास्ता तो ऐसा ही होता है पहाड़ों का, ठीक ही है। मैं ये देता हूँ, यहाँ आओ 2-4 बार ऐसे लेटो, मेरी तरह बेहोश हो 2-3 बार। जिंदगी में जब तक मजा नहीं है, तुम एडवेंचर नहीं करोगे क्या मजा आएगा? हाँ, पर पुश तो करना पड़ेगा खुद को, राइट? खुद को बहुत ज्यादा पुश करना पड़ेगा, है ना? आपको पुश तो करना ही पड़ेगा। देखो, आपको कचौरी भी खानी है, छोले भटूरे भी खाने हैं, तो फिर आप ये सोचो मैं 1 साल खाता रहूंगा और एक दिन मैं ऐसे हीरो बन के सुपरमैन की तरह ऊपर चढ़ जाऊंगा। सही बात है। ऐसे सोचते हो आप। हाँ, यहाँ पता लगता है भैया देखो हमारा कौन कम खा रहा है, कौन ज्यादा। स्टार ट्रैकर। क्या कहते हो भैया? हालत खराब तो हो गई है। As we ventured forth, believing कि रास्ता इससे ज़्यादा खराब नहीं हो सकता, the landscape unfolded into steeper, harsher, rocky trails. जूम करके दिखा देना सोते हुए प्राणी पे। भाई हालत खराब हो रही है। देखो हमारी आत्मा भी अब थक चुकी थी, threatening to erode our courage. But the magnetic allure of breathtaking views, each peak of the nearing Triund top poured new life into our fatigued bodies.
At long last, the summit of Triund welcomed us, a canvas painted by nature herself. Finally, Triund top पर first glimpse of Triund. The lush emerald meadow we stood upon offered a front row seat to an awe-inspiring vista. The distance of the far-off peak, so seemingly close yet beyond reach, left us in awe of nature's vastness. As we ascended towards our tent, the disconnect from the world outside gradually unfolded. Phone networks vanished, followed by the absence of electricity and the familiar hum of technology. Week ago, Yeah. we flew into Mumbai and then we came straight to the north to Amritsar Yeah. and then across to Dharamshala. Yeah. Yesterday. So we came and then we've come straight to the mountains. Here we are in Triund, Triund, yes. 2,800 meters. Great. Enjoying life, And loving it. yeah, great. I mean, what do you think? The trek was easy, moderate? We came the steep way, so The Baksu route? yeah, The Baksu route? Baksu. Okay. So it wasn't easy. It wasn't easy, but There were steep parts, but most of it was okay. Yeah. At the top, a remote haven, far from the grasp of technology, where connectivity meant being present in the moment, savoring every sunset and relishing every sunrise. सुबह से अब खाना खा रहे हैं राजमा ऊपर सही है यार राजमा चावल क्या बढ़िया नाइस Colossal, snow-kissed giant looming in the distance, a creation so immense it seemed otherworldly. In the absence of technology, we found connections in human bonds, in the shared laughter, the warmth of the fire,
of a meal shared among the friends.